फ्रिज के कंडेंसर की लीकेज चेक करने के लिए सबसे पहले जो सेक्शन पाइप है उसको अलग कर देंगे। सेक्शन पाइप को अलग करने के बाद में जो हमारा कैपलरी, हमने कैपलरी भी काट दी। कैपलरी काटने के बाद में यहाँ पे ब्रीजिंग कर दी है फिल्टर के यहाँ पे। उसके बाद में जो हमारा पाइप था वैक्यूम के लिए वो हमने जो सेक्शन लाइन में कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद में जो है जो हमारी चार्जिंग लाइन है वो हमने लगा दी है और इसमें जो 350 psi प्रेशर हमने भर दिया है इसके अंदर। अगर जो सुई पीछे को आती है, वापसी आती है, तो समझ लो इसके अंदर लीकेज है। इस तरह से लीकेज चेक करते हैं इसकी।